साउंड रिकॉर्डिंग सन 1800 में बनी थी, है ना? तो फिर एक मंदिर में 2000 साल पुरानी आवाज कैसे गूंजती है? तमिलनाडु में है अय्यरप्पा मंदिर। इसका गर्भगृह ऐसा बना है कि जो भी मंत्र वहां बोला जाता है वो दीवारों में गूंजता रहता है घंटों तक। इतना साफ, इतना प्रिसाइज इको, जैसे आवाज फंस गई हो किसी इनविजिबल बॉक्स में। कुछ वैज्ञानिक मानते हैं ये एंशिएंट साउंड इंजीनियरिंग है, जहां फ्रीक्वेंसीज को कैप्चर और रिफ्लेक्ट करने का सिस्टम बनाया गया। मतलब हमारे पूर्वज साउंड को शेप और डायरेक्शन दे सकते थे बिना किसी माइक या स्पीकर के। ऐसे ही रहस्यमयी विज्ञान और चमत्कारों की कहानियों के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।